ಯಜ್ಞ ಅತಿ ಕಠಿನ್ ಕುಂದ ಮೇ ಕೌನ್ ವೀರ ಬಲಿ ದೇಗಾ ತನು ಮನ್ ಧನ್ ಸೌಭಸ್ವ ಹೋಮ ಕರ್ ಅತುಲೀಯ ಯಶ ಲೇಗಾ ಹರಿ ಕೆ ಸಮ್ಮುಖ ಬಿ ನಹಾ ಜಿಸ್ಕಿ ನಿಷ್ಠಾ ನೇಮಾನಿ ಧನ್ಯ ಧನ್ಯ ರಾಧೇಯ ಬಂಧುತಾ ಕೆ ಅದ್ಭುತ ಅಭಿಮಾನಿ ತವ ಜಾನೆ ಕ್ಯೋ ನಿಯಮ ಏಕ ಅದ್ಭುತ ಜಗಮೆ ಚಲತಾ ಹೈ ಭೋಗಿ ಸುಖ ಭೋಗತಾ ತಪಸ್ವೀ ಔರ್ ಅಧಿಕ ಜಯತಾ ಹೈ ಹರಿಯಾಳಿ ಹೈ ಜಹಾ ಜಗತ್ ಬಿ ಉಸಿ ಖಂಡ ಕೆ ವಾಸಿ ಮರು ಕಿ ಭೂಮಿ ಮಗರ್ ರಹ ಜಾತಿ ಹೈ प्यासी की प्यासी और वी जो किसी प्रतिज्ञा पर आकर करता है सचमुच उसके लिए उसे सब कुछ देना पड़ता है नहीं सदा भीषिका दौड़ती द्वार पाप का पाकर दुख भोगता कभी पुण्य को भी मनुष्य अपना कर पर तब भी देखा प्रकाश की जहां कहीं हस्ती है वहां किसी प्रज्वलित वीर नर की आभा बसती है जिसने छोड़ी नहीं लीक विपदाओं से घबरा कर दीदक को रोशनी टेक पर अपनी जान गवा कर नरता का आदर्श तपस्या के भीतर पलता है देता वही प्रकाश आग में जो अभीत जलता है आजीवन ढेरते दाह का दंश वीर व्रतधारी हो पाते तब कहीं अमरता के पद के अधिकारी तुम करना है सहज कठिन है लेकिन उसे निभाना सबसे बड़ी जांच है व्रत का अंतिम मोल चुकाना अंतिम मूल्य न दिया अगर तो और मूल्य देना क्या करने लगे मोह प्राणों का तो फिर प्राण लेना क्या सस्ती कीमत पर बिकती रहती जब तक कुर्बानी तब तक सभी बने रह सकते हैं त्यागी बलिदानी पर महंगी में मूल तपस्या का देना दुष्कर है हंस कर दे यह मूल्य न मिलता वह मनुष्य घर घर है जीवन का अभियान दान बल से अजस्र चलता है उतनी बढ़ती ज्योति स्नेह जितना अनल्प जलता है और दान में रोकर या हंसकर हम जो देते हैं अहंकार वश उसे स्वत्व का त्याग मान लेते हैं यह ना स्वत्व का त्याग दान तो जीवन का झरना है रखना उसको रोक मृत्यु के पहले ही मरना है किस पल करते कृपा वृक्ष यदि अपना फल देते हैं गिरने से उसको संभाल के रोक नहीं लेते हैं ऋतु के बाद फलों का रुकना डालों का सड़ना है मुंह दिखाना देह वस्तु पर आत्मघात करना है देते तरु इसलिए कि रेशों में मत कीट समाए रहे डालियां स्वस्थ और फिर नए नए फल आए सरिता देती बारी की पाकर उसे सुपूरित घन हो बरसे मेघ भरे फिर सरिता उदित नया जीवन हो आत्मदान के साथ जग जीवन का रिजु नाता है जो देता जितना बदले में उतना ही पाता है दिखलाना का पुण्य आप अपने धोखा खाना है रखना दान अपूर्ण रिक्त निज का ही रह जाना है व्रत का अंतिम बोल चुकाते हुए न जो रोते हैं पूर्ण काम जीवन से एकाकार वही होते हैं जो नर आत्मदान से अपना जीवन घट भरता है वही मृत्यु के मुख में भी पड़कर ना कभी मरता है जहां कहीं है ज्योति जगत में जहां कहीं उजियाला वहां खड़ा है कोई अंतिम मोल चुकाने वाला व्रत का अंतिम मोल राम ने दिया त्याग सीता को जीवन की संगिनी प्राण की मणि को सुपनीता को दिया अस्थि देकर दधीच ने श्री ने अंग कतर कर हरिश्चंद्र ने कफन मांगते हुए सत्य पर लड़कर ईसा ने संसार हेतु शूली पर प्राण गवाकर अंतिम मूल दिया गांधी ने तीन गोलियां खाकर चुनंतिम ललकार मोल मांगते हुए जीवन की सरमद ने हंसकर तार दी त्वचा समूचे तन की हंसकर लिया मरण होठों पर जीवन का व्रत पाला अमर हुआ सुकरात जगत में कर विष का प्याला मरकर भी मंसूर नियति की सह पाया न ठिठोली उत्तर में सो बार चीख कर बोटी बोटी बोली
दान जगत का प्रकृत धर्म है, मन जो व्यर्थ डरता है, एक रोज तो हमें स्वयं सब कुछ देना पड़ता है, बचते वही समय पर जो सर्वस्व दान करते हैं, ऋतु का ज्ञान नहीं जिनको वे देकर भी मरते हैं। वीर कर्ण विक्रमी दान का अति अमोघ व्रत धारी, पाल रहा था बहुत काल से एक पुण्य प्राण भारी, रवि पूजन के समय सामने जो याचक आता था, मुंह मांगा वह दान कर्ण से अनायास पाता था। थी विश्रुत यह बात, कर्ण गुणवान और ज्ञानी है, दीनों के अवलंब जगत के सर्वश्रेष्ठ दानी हैं, जाकर उनसे कहो पड़ी जिस पर जैसी विपदा हो, गो धरती गज बाजी मांग लो जो जितना भी चाहो, ना ही सुनी कहां किसने कब इस दानी के मुख से, धन की कौन विसात प्राण भी दे सकते वे सुख से, और दान देने में वे कितने विनम्र रहते हैं, दीन याचकों से भी कैसे मधुर वचन कहते हैं, करते यो सत्कार की मानो हम हो नहीं भिखारी, वरन मांगते जो कुछ उसके न्याय सिद्ध अधिकारी, और उमड़ती है प्रसन्न ध्रुव में कैसी जलधारा, मानो सौंप रहे हूँ हमको ही वे न्यास हमारा, युग युग जिए कर्ण दलितों के वे दुख दैन्य हरण हैं, कल्प वृक्ष धरती के अश्रण की अप्रतिम शरण हैं, पहले ऐसा दानवीर धरती पर कब आया था, इतने अधिक जनों को किसने यह सुख पहुंचाया था, और सत्य ही कर्ण दान हित ही संचय करता था, अर्जित कर वह बहु विभव निशुह दीनों का घर भरता था, गो धरती गजबाजी अन्न धन बसन जहां जो पाया, दानवीर ने हृदय खोलकर उसको वही लुटाया, फहर रही थी मुक्त चतुर्दिक यश की विमल पताका, कर्ण नाम पड़ गया दान की अतुलनीय महिमा का, श्रद्धा सहित नमन करते सुन नाम देश के ज्ञानी, अपना भाग्य समझ भजते थे उसे भाग्यहत प्राणी। तब कहते हैं एक बार हटकर प्रत्यक्ष समर से, किया नियति ने वार कर्ण पर छिपकर पुण्य विवर से, व्रत का निकष दान था अब की चढ़ी निकष पर काया, कठिन मूल्य मांगने सामने भाग्य देह धर आया, एक दिवस जब छोड़ रहे थे दिनमणि मध्य गगन को, कर्ण जानवी तीर खड़ा था मुद्रित किए नयन को, कटी तक डूबा हुआ शरीर में किसी ध्यान में रथ सा, अम्बुधि में आकटक निमज्जित कनक खचित पर्वत सा, हस्ती थी रश्मिया रजत से भरकर वार विमल को, हो पी थी स्वयं स्वयं छू कवच और कुंडल को, किरण सुधा पी कमल मोद में भरकर दमक रहा था, कदली के चिकने पातों पर तारद चमक रहा था, दिहग लता विरुद्ध बितान में तट पर चहक रहे थे, धूप दीप कर्पूर फूल सब मिलकर महक रहे थे, पूरी कर पूजा उपासना ध्यान कर्ण ने खोला, इतने में ऊपर तट पर खरपात कहीं कुछ डोला, कहा कर्ण ने कौन डर है बंधु सामने आओ, मैं प्रस्तुत हो चुका स्वस्थ हो निज आदेश सुनाओ, अपनी पीड़ा कहो कर्ण सबका विनित अनुचर है, यह विपन्न का सखा तुम्हारी सेवा में तत्पर है, मांगो मांगो दान अन्या वसन धाम या धन दूं, अपना छोटा राज्य या कि यह क्षणिक शुद्ध जीवन दूं, मेरे भले लौटे उदास हो किसी रोज सागर से, याचक फिर सकते निराश पर नहीं कर्ण के घर से, पर का दुख हरण करने में ही अपना सुख माना, भाग्यहीन मैंने जीवन में और स्वाद क्या दाना, आओ उन्हें बनूं तुमको भी न्यास तुम्हारा देकर, उपकृत करो मुझे अपनी संचित निधि मुझसे लेकर, अरे कौन है भिक्षु यहाँ पर और कौन दाता है, अपना ही अधिकार मनुज नाना बुद्धि से पाता है, कर पसार कर जब भी तुम मुझसे कुछ ले लेते हो,
तृप्त भाव से हेर मुझे क्या चीज नहीं देते हो। दीनों का संतोष भाग्यहीनों की गदगद वाणी, नयन कोर में भरा लबालब कृतज्ञता का पानी। हो जाना फिर हरा युगों से मुरझाए अधरों का, पाना आशीर्व वचन प्रेम विश्वास अनेक नरों का। इससे बढ़कर और प्राप्ति क्या जिस पर गर्व करें हम, पर को जीवन मिले अगर तो हंसकर क्यों ना मरे हम। मोल तोल कुछ नहीं, मांग लो जो कुछ तुम्हें सुहाए, मुंह मांगा ही दान सभी को हम हैं देते आए। विवाह गहन सुन चकित और मन ही मन कुछ भरवाया, लता ओत से एक विप्र सामने कर्ण के आया। कहा कि जय हो हमने भी है सुनी सुकीर्ति कहानी, नहीं आज कोई तिलोक में कहीं आप सादानी। नहीं फिराते एक बार जो कुछ मुख से कहते हैं, प्रण पालन के लिए आप बहु भांति कष्ट सहते हैं। आश्वासन से ही अभीत हो सुख विपन्न पाता है, कौन वचन सर्वत्र कार्यवाचक माना जाता है। लोग दिव्य शत शत प्रमाण निष्ठा के बतलाते हैं, शिव दधीच प्रहलाद कोटि में आप गिने जाते हैं। सबका है विश्वास मृत्यु से आप न डर सकते हैं, हंसकर प्रण के लिए प्राण न्योछावर कर सकते हैं। ऐसा है तो मनुज लोक निश्चय आदर पाएगा, स्वर्ग किसी दिन भीख मांगने मिट्टी पर आएगा। किंतु भाग्य है बलि, कौन किससे कितना पाता है, यह लेख नर के ललाट में ही देखा जाता है। शुद्र पात्र हो मग्न कूप में जितना जल लेता है, उससे अधिक बारी सागर भी उसे नहीं देता है। अतः व्यर्थ है देख बड़ों को बड़ी वस्तु की आशा, किस्मत भी चाहिए नहीं केवल ऊंची अभिलाषा। कहा कर्ण ने विता भाग्य से आप डरे जाते हैं, जो है सम्मुख खड़ा उसे पहचान नहीं पाते हैं। विधि में था क्या लिखा भाग्य में खूब जानता हूँ मैं, बाहों को पर कई भाग्य से बली मानता हूँ मैं। महाराज उद्यम से विधि का अंक उलट जाता है, किस्मत का पासा पौरुष से हार पलट जाता है। और उच्च अभिलाषाएं तो मनुज मात्र का बल है, जगा जगा कर हमें वही तो रखती नित चंचल है। आगे जिसकी नजर नहीं वह भला कहां जाएगा, अधिक नहीं चाहता पुरुष वह कितना धन पाएगा। अच्छा अब उपचार छोड़ बोलिए आप क्या लेंगे, सत्य मानिए जो मांगेंगे आप वही हम देंगे। नहीं डोलती और डोलता नभ में देव निलय भी, कभी कभी डोलता समर में किंचित वीर हृदय भी। डोले मूल चल पर्वत का या डोले ध्रुव तारा, सब डोले पर नहीं डोल सकता है वचन हमारा। भली भांति कसकर दाता को बोला नीच भिखारी, धन्य धन्य राधे दान के अति अमोग व्रतधारी। ऐसा है औदार्य तभी तो कहता प्रतियाचक है, महाराज का वचन सदा सर्वत्र क्रियावाचक है। मैं सब कुछ पा गया प्राप्त कर वचन आपके मुख से, अब तो मैं कुछ लिए बिना भी जा सकता हूँ सुख से। क्योंकि मांगना है जो कुछ उसको कहते डरता हूँ, और साथ ही एक दुविधा का भी अनुभव करता हूँ। कहीं आप दे सके नहीं जो कुछ मैं धन मांगूंगा, मैं तो भला किसी विध अपनी अभिलाषा त्यागूंगा। किंतु आपकी कीर्ति चांदनी फीकी हो जाएगी, निष्कलंक विदु कहाँ दूसरा फिर भसुथा पाएगी। है सुकर्म क्या संकट में डालना मनस्वी नर को, प्रण से डिगा आपको दूंगा क्या उत्तर जग भर को। सबको सेंगे मुझे कि मैंने पुण्य मही का लूटा, मेरे ही कारण अभंग प्रण महाराज का टूटा। अतः विदा दे मुझे खुशी से मैं वापस जाता हूँ।
बोल उठा राधे आपको मैं अद्भुत पाता हूँ, सुर है या कि यक्ष है अथवा हरि के मायाचर है, समझ नहीं पाता कि आप नर है या योनि इतर है, भला कौन सी वस्तु आप मुझ नश्वर से मांगेंगे, जिसे नहीं पाकर निराश हो अभिलाषा त्यागेंगे, गो धरती धन धाम वस्तु जितनी चाहे देवा दू, इच्छा हो तो शीश काट कर पद पर यही चढ़ा दू, या यदि साथ लिया चाहे जीवित सदैव मुझको ही, तो भी वचन तोड़ कर होऊंगा नहीं विप्र का द्रोही, चलिए साथ चलूंगा मैं साकल्य आपका ढोते, सारी आयु बिता दूंगा चरणों को धोते धोते, वचन मांग कर नहीं मांगना दान बड़ा अद्भुत है, कौन वस्तु है जिसे न दे सकता राधा का सुत है, विप्रदेव मांगिए छोड़ संकोच वस्तु मन चाहिए, मरू अयश की मृत्यु करूं यदि एक बार भी नहीं, सहन गया सुन शपथ कर्ण की हृदय विप्र का डोला, नैन झुकाए हुए भिक्षु साहस समेट कर बोला, धन का लेकर भीख नहीं मैं घर भरने आया हूँ, और नहीं नृप को अपना सेवक करने आया हूँ, यह कुछ मुझको नहीं चाहिए, देव धर्म को बल दे, देना हो तो मुझे कृपा कर कवच और कुंडल दे, कवच और कुंडल, विद्युत छू गई कर्ण के तन को, पर कुछ सोच रहस्य कहा उसने गंभीर कर मन को, समझा तो यह और न कोई आप स्वयं सिरपति हैं, देने को आए प्रसन्न हो तप में नई प्रगति है, धन्य हमारा सुयश आपको खींच मही पर लाया, स्वर्ग भीख मांगने आज सच ही मिट्टी पर आया, क्षमा कीजिए इस रहस्य को तुरंत न जान सका मैं, शिप कर राय आप नहीं इससे पहचान सका मैं, दीन विप्र ही समझ कहा धन धाम धरा लेने को, था क्या मेरे पास अन्य था शुभपति को देने को, केवल गंध जिने प्रिय उनको स्थूल मनुष्य क्या देगा, और व्योम वासी मिट्टी से दान भला क्या लेगा, फिर भी देवराज भिक्षुक बनकर यदि हाथ पसारे जो भी हो, पर इस सुयोग को हम क्यों अशुभ विचारे, अतः आपने जो मांगा है दान वही मैं दूंगा, शिव दधीची की पक्ति छोड़कर जग में अयश न लूंगा, पर कहता हूँ मुझे बना निष्प्राण छोड़ते हैं क्यों, कवच और कुंडल ले करके प्राण छोड़ते हैं क्यों, यह शायद इसलिए कि अर्जुन जिए आप सुख लूटे, व्यर्थ न उसके शर्मोग मुझ पर टकरा कर टूटे, उधर करे बहु भांति पार्थ की स्वयं कृष्ण रखवाली, और इधर मैं लड़ू लिए यह देह कवच से खाली, तनिक सोचिए वीरों का है योग्य समर क्या होगा, इस प्रकार से मुझे मार कर पार्थ अमर क्या होगा, एक बाज का पंख तोड़ कर करना अभय पर को, सुन को शोभे बले नीति है नहीं शोभती नर को, यह तो निहत शरभ पर चढ़ आखे तक पत पाना है, जहर पिला मृग पति को उस पर पौरुष दिखलाना है, यह तो साफ समझ से होकर भीत विमुख होना है, जय निश्चित हो जाए तभी रिपु के सम्मुख होना है, देवराज हम जिसे जीत सकते ना बाहु के बल से, क्या है उचित उसे मारे हम न्याय छोड़कर छल से, हार जीत क्या चीज वीरता की पहचान समर है, सच्चाई पर कभी हार कर भी न हारता नर है, और पार्थ यदि बिना लड़े ही जय के लिए विकल है, तो कहता हूँ इस जय का भी एक उपाय सरल है, कहिए उसे मोम की मेरी एक मूर्ति बनवाए, और काट कर उसे जगत में कर्ण जयी कहलाए, जीत सकेगा मुझे नहीं वह और किसी विध रण में, कर्ण विजय की आस तड़प कर रह जाएगी मन में, जीते जूझ समर वीरों ने सदा बाहु के बल से, मुझे छोड़ रक्षित जन्मा था कौन कवच कुंडल से, मैं ही था अपवाद आज वह भी विभेद हरता हूँ, कवच छोड़ अपना शरीर सबके समान करता हूँ,
इच्छा किया कि आप मुझे समतल पर लाने आए, हर तनुत्र दैवीय मनुज सामान्य बनाने आए। अब ना कहेगा जगत कर्ण को ईश्वरीय भी बल था, जीता वह इसलिए कि उसके पास कवच कुंडल था। महाराज, किस्मत ने मेरी कीना कान अभेला, किस आपत्ति वर्त में उसने मुझको नहीं ढकेला। जन्मा जाने कहां पला पद दलित सूत के कुल में, परिभव सहता रहा विफल प्रोत्साहन हित व्याकुल में। द्रोण देव से हो निराश मन में ध्रुवपति तक धाया, बड़ी भक्ति की पर बदले में शाप भयानक पाया। और दान जिसके कारण ही हुआ ख्यात मैं जग में, आया है बन विघ्न सामने आज विजय के मग में। ब्रह्मा के हित उचित मुझे क्या इस प्रकार छलना था, हवन डालते हुए यज्ञ में मुझको ही जलना था। सबको मिली स्नेह की छाया, नई नई सुविधाएं, नियति भेजती रही सदा पर मेरे हित विपदाएं। मन ही मन सोचता रहा हूं यह रहस्य भी क्या है, खोज खोज घेरती मुझी को क्यों बाधा विपदा है। और कहीं यदि पूर्व जन्म के पापों का यह फल है, तो फिर विधि ने दिया मुझे क्यों कवच और कुंडल है। समझ नहीं पड़ती विनंच की बड़ी जटिल है माया, सब कुछ पाकर भी मैंने यह भाग्य दोष क्यों पाया। जिससे मिलता नहीं सिद्ध फल मुझे किसी भी व्रत का, उल्टा हो जाता प्रभाव मुझ पर आ धर्म सुगत का। गंगा मेरे जन्म बारी गंगा का पी न सका मैं, किए सदा सत्कर्म छोड़ चिंता पर जी न सका मैं। जाने क्या मेरी रचना में था उद्देश्य प्रकृति का, मुझे बना आगार सूरता का करुणा का धृति का। देवोपम गुण सभी दान कर जाने क्या करने को, दिया भेज भूपल केवल बाधाओं से लड़ने को। फिर कहता हूँ नहीं व्यर्थ राधे यहाँ आया है, एक नया संदेश विश्व के हित वह भी लाया है। स्यात उसे भी नया पाठ मनुजों को सिखलाना है, जीवन जय के लिए कहीं कुछ कर्तव्य दिखलाना है। वह कर्तव्य है यह कि सूर्य जो चाहे कर सकता है, नियति भाव पर पुरुष पांव निज बल से धर सकता है। वह कर्तव्य है यह कि शक्ति बस्ती न वंश या कुल में, बस्ती है वह सदा वीर पुरुषों के वक्ष पृथ्वी में। वह कर्तव्य है यह कि विश्व ही चाहे रिपु हो जाए, दगा धर्म दे और पुण्य चाहे ज्वाला बरसाए। पर मनुष्य तब भी ना कभी पथ से टल सकता है, बल से अंधड़ को ढकेल वह आगे चल सकता है। वह कर्तव्य है यह कि युद्ध में मारो और मरो तुम, पर कुपंथ में कभी जीत के लिए न पांव धरो तुम। वह कर्तव्य है यह कि सत्य पथ पर चाहे कट जाओ, विजय तिलक के लिए करो में कालिख पर न लगाओ। देवराज छल छदम स्वार्थ कुछ भी न साथ लाया हूँ, मैं केवल आदर्श एक उनका बनने आया हूँ। जिन्हें नहीं अवलंब दूसरा छोड़ बाहु के बल को, धर्म छोड़ भजते न कभी जो किसी लोभ से छल को। मैं उनका आदर्श जिन्हें कुल का गौरव तारेगा, नीच वंश जन्मा कहकर जिनको जग धिक्कारेगा। जो समाज की विषम बही में चारों ओर जलेंगे, पग पग पर झेलते हुए बाधा निस्सीम चलेंगे। मैं उनका आदर्श कहीं जो व्यथा न खोल सकेंगे, पूछेगा जग किंतु पिता का नाम न बोल सकेंगे। जिनका निखिल विश्व में कोई कहीं ना अपना होगा, मन में लिए उमंग जिन्हें चिरकाल कल्पना होगा। मैं उनका आदर्श किंतु जो तनिक
इतना घबराएंगे, निज चरित्र बल से समाज में पद विशिष्ट पाएंगे। सिंहासन ही नहीं स्वर्ग भी जिन्हें देखना तो होगा, धर्म हेतु धन धाम लुटा देना जिनका व्रत होगा। श्रम से नहीं विमुख होंगे जो, दुख से नहीं डरेंगे, सुख के लिए पाप से जो नर संधि न कभी करेंगे। कौन धर्म होगा धरती पर बड़ी से नहीं मुकरना, जीना जिस अप्रतिम तेज से उसी शान से मरना। भुज को छोड़ना मुझे सहारा किसी और संबल का, बड़ा भरोसा था लेकिन इस कवच और कुंडल का। पर उससे भी आज दूर संबंध किए लेता हूँ, देवराज लीजिए खुशी से महादान देता हूँ। यह लीजिए कर्ण का जीवन और जीत कुरुपति की, कनक रचित निश्रेण तनुपम निज सुत की उन्नति की हेतु पांडवों के भय का, परिणाम महाभारत का अंतिम मूल्य किसी दानी जीवन के दारुण व्रत का। जीवन देकर जय खरीदना जग में यही चलन है, विजय दान करता न प्राण को रख कर कोई जन है, मगर प्राण रख कर प्राण अपना आज पालता हूँ मैं। पूर्णाहूति के लिए विजय का हवन डालता हूँ मैं, देवराज जीवन में आगे और कीर्ति क्या लूंगा, इससे बढ़कर दान अनुपम भला किसे क्या दूंगा। अब जाकर कहिए कि पुत्र मैं वृथा नहीं आया हूँ, अर्जुन तेरे लिए कर्ण से विजय मांग लाया हूँ। एक विनय है और, आप लौटे जब अमर भुवन को, दे दे सूचना सत्य की खातिर चतुरानंद को। उद्देड़ित जिसके निमित्त पृथ्वीतल का दंडन है, कुरुक्षेत्र में अभी शुरू भी हुआ नहीं वह रण है। दो वीरों ने किंतु रिया कर आपस में निपटारा, हुआ जयी राधे और अर्जुन इस रण में हारा। यह कह उठा कृपाण कर्ण ने त्वचा चीर, क्षण भर में कवच और कुंडल उतार धर दिया इंद्र के कर में। चकित भीत चह चहा कुंडों में बिहग बिचारे, दिशा सन्न रह गई देख यह दृश्य भीति के मारे। सह न सके आघात सूर्य छिप गए सरक कर घन में, साधु साधु के गिरा मंद्र गूंजे गंभीर गगन में। अपना कृत्य विचार कर्ण का कर्तव्य देख निराला, देवराज का मुखमंडल पड़ गया ग्राम से काला। क्लिन्न कवच को लिए किसी चिंता में पगे हुए से, जीव के त्यों रह गए इंद्र जड़ता में ठगे हुए से। पाप हाथ से निकल मनुज के सिर पर जब छाता है, तब सत्य ही प्रदाह प्राण का कहा नहीं जाता है। अहंकार वश इंद्र सरल नर को छलने आए थे, नहीं त्याग के महातेज सम्मुख जलने आए थे। मगर विशिख जो लगा कर्ण की बड़ी का आन हृदय में, बहुत काल तक इंद्र मौन रह गए मग्न विस्मय में। झुका शीश आखिर वे बोले, अब क्या बात कहूँ मैं, करके ऐसा पाप मूक भी कैसे किंतु रहूं मैं। पुत्र सत्य ही तूने पहचाना, मैं ही सुरपति हूँ, पर सुरत्व को भूल निवेदित करता तुझे प्रणति हूँ। देख लिया जो कुछ देखा था कभी ना अब तक भू पर, आज तुला पर भी नीचे है मही स्वर्ग है ऊपर। क्या कह करूं प्रबोध, जीव कांपती प्राण होते हैं, मांगो क्षमा दान ऐसे तो शब्द नहीं मिलते हैं। दे पावन पद धूल कर्ण, दूसरी ना मेरी गति है, पहले भी थी भ्रमित अभी भी फंसी भवर में मति है। नहीं जानता था कि शरम इतना संहारक होगा, दान कवच कुंडल का ऐसा हृदय विदारक होगा। मेरे मन का पाप
मुझी पर बनकर धूम घिरेगा, वज्र भेद कर तुझे तुरंत मुझ पर भी आन गिरेगा। तेरे महातेज के आगे मलिन हुआ जाता हूँ, कर्ण सत्य ही आज स्वयं को बड़ा शुद्र पाता हूँ। आह खली थी कभी नहीं मुझको लघुता मेरी, दाने कहीं दिव्य है मुझसे आज छाह भी तेरी। त्रिनसा विवश डूबता उगता बहता उतराता हूँ, शीर सिंधु की गहराई का पता नहीं पाता हूँ। घूम रहा मन ही मन लेकिन मिलता नहीं किनारा, हुई परीक्षा पूर्ण सत्य है नर जीता सुरहारा। हाँ पर पुत्र प्रेम में आया था चढ़ी करने को, जान बूझ कर कवच और कुंडल तुझसे हरने को। सोच हुआ प्रसिद्ध किसे क्या मुख अब दिखलाऊंगा, आया था बन विप्र चोर बनकर वापस जाऊंगा। वंदनीय तू कर देख कर तेज तिग्म अति तेरा, कांप उठा था आते ही देवत्व पूर्ण मन मेरा। किंतु अभी तो तुझे देख मन और डरा जाता है, हृदय सिमटता हुआ आप ही आप मरा जाता है। दिख रहा तू मुझे ज्योति के उज्जवल शैल चलसा, कोटि कोटि जन्मों के संचित महापुण्य के फलसा। त्रिभुवन में जिन अमित योगियों का प्रकाश जगता है, उनके पुंजीभूत रूप सा तू मुझको लगता है। खड़े दिखते जगन्नियंता पीछे मुझे गगन में, बड़े प्रेम से लिए तुझे ज्योतिर्मय आलिंगन में। दान धर्म वैत व्रत साधन योग यज्ञ तप तेरे, सब प्रकाश वन खड़े हुए हैं तुझे चतुर्दिक घेरे। मही मग्न हो तुझे अंग में लेकर ठलाती है, मस्तक सूर्य स्वत्व अपना यह कहकर बतलाती है। इसने मेरे अमित मलिन पुत्रों का दुख मेटा है, सूर्य पुत्र यह नहीं कर्ण मुझ दुखिया का बेटा है। तू दानी मैं कुटिल प्रवंचक, तू पवित्र मैं पापी, तू दे कर भी सुखी और मैं लेकर भी परितापी। तू पहुंचा है जहां कर्ण देवत्व न जा सकता है, इस महान पद को कोई मानव ही पा सकता है। देख न सकता अधिक और मैं कर्ण रूप यह तेरा, काट रहा है मुझे जाग कर पाप भयानक मेरा। तेरे इस पावन स्वरूप में जितना ही पलता हूँ, उतना ही मैं और अधिक बलबल समान लगता हूँ। अतः कर्ण कर कृपा यहाँ से तुरंत मुझे जाने दे, अपने इस दुर्धर्ष तेज से त्राण मुझे पाने दे। मगर विदा देने से पहले एक कृपा यह कर तू मुझ निष्ठुर से भी कोई ले, मांग सोच कर वर तू। कहा कर्ण ने धन्य हुआ मैं आज सभी कुछ देकर, देवराज अब क्या होगा वरदान नया कुछ लेकर। बस आशीष दीजिए धर्म में मेरा भाव अचल हो, वही छत्र हो वही मुकुट हो वही कवच कुंडल हो। देवराज बोले कि कर्ण यदि धर्म तुझे छोड़ेगा, निज रक्षा के लिए नया संबंध कहाँ जोड़ेगा। और धर्म को तू छोड़ेगा भला पुत्र किस भय से, अभी अभी रखा जब इतना ऊपर उसे विजय से। धर्म नहीं मैंने तुझसे जो वस्तु हरण कर ली है, छल से कर लागाद तुझे जो निस्सहायता दी है, उसे दूर या कम करने की है मुझको अभिलाषा। पर स्वेच्छा से नहीं पूजने देगा तू यह आशा, तू मांगे कुछ नहीं किंतु मुझको अवश्य देना है। मन का कठिन बोझ थोड़ा सा हल्का कर लेना है, ले अमोघ यह अस्त्र, काल को भी यह खा सकता है। इसका कोई वार किसी पर विफल न जा सकता है, एक बार ही मगर काम तू इससे ले पाएगा। फिर यह तुरंत लौट कर मेरे पास चला जाएगा, अतः वत्स मत इसे चलाना कभी वृथा चंचल हो। लेना काम तभी जब तुझको और न कोई बल हो।
दानवीर जय हो, महिमा का गान सभी जन गाए, देव और नर दोनों ही तेरा चरित्र अपनाए, दे अमोघ शरदान सिधारे देवराज अंबर को, व्रत का अंतिम मूल चुका कर गया कर्ण निज घर को।